अरे मम्मी मैं स्कूल से पढ़कर आ गया। ये देखो मेरा आज का रिजल्ट। अरे टोमी बेटा तुम्हारा नंबर बहुत कम आया, बताओ तुम कैसे पुलिस बनोगे। अरे मम्मी मुझसे गलती हो गई। नहीं टोमी तुम अभी मेरे घर से निकल जाओ। अरे दोस्तों आज मेरा रिजल्ट में नंबर कम आने से मेरी मम्मी ने मुझे घर से निकाल दिया, लेकिन कोई बात नहीं, आज मैं पुलिस बनकर दिखाऊंगा। अब फटाफट दोस्तों इन सारे टीन के डब्बों को बेचकर पुलिस वाली ड्रेस खरीद कर पहन कर बैठ जाता हूँ। और वे टोमी तुम ये पुलिस वाली ड्रेस पहनकर यहाँ क्यों बैठे हो, चलो मेरे साथ घर। नहीं मम्मी आपने मुझे घर से बाहर क्यों निकाला, मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ, अब मैं अपने ड्यूटी पर हूँ, आप जाइए घर। दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो।